Hey guys, welcome back to my channel. I'm Nancy and you're watching the Make It Easy. So in today's video, I'm going to tell you how you can make a simple ginger tea very easily in electric kettle or a multi cooker. तो हम में से काफ़ी सारे लोग ऐसे होते हैं जिन्हें सोकर उठते से ही चाय चाहिए होती है, भले ही वो वर्ल्ड के किसी भी कोने में क्यों ना हो। वैसे तो सर्दियों का मौसम है तो एक चाय का ट्यूटोरियल तो बनता ही है। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो यहाँ पर मैंने लिया है प्रेस्टीज का मल्टी कुकर। तो इस कुकर को यूज़ करते हुए मैंने ऑलरेडी कुछ वीडियोस बनाए हुए हैं अपने चैनल पर। तो मेरे चैनल में एक प्लेलिस्ट है हॉस्टल एंड ट्रैवल फ्रेंडली कुकिंग की, आप वहाँ पर जाकर सारे वीडियोस चेक कर सकते हैं और बाकी की सारी रिलेटेड लिंक्स नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो यहाँ पर मैं एक ही कप चाय बनाने वाली हूँ, तो सारे के सारे मेजरमेंट्स उसी के अकॉर्डिंग होंगे। तो यहाँ पर मैंने 1/4 कप से थोड़ा सा ज़्यादा वाटर लिया है। तो इस टी में मैं मिल्क की क्वांटिटी ज़्यादा रखने वाली हूँ और वाटर की क्वांटिटी काफ़ी कम। आप चाहें तो मिल्क और वाटर की क्वांटिटी सेम भी ले सकते हैं और चाहें तो अपने हिसाब से एडजस्ट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर पानी की क्वांटिटी थोड़ी कम है, दैट्स वाई आई हैव केप्ट द टेम्परेचर एज लो। इफ़ यू आर मेकिंग मल्टीपल कप ऑफ टीज देन यू कैन स्विच टेम्परेचर टू हाई। तो यहाँ पर वाटर बॉयल होने लगा है। एज आई एम नॉट अ रेगुलर टी पर्सन, तो यहाँ पर मैं काफ़ी कम ही चाय की पत्ती यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने 1/4 टीस्पून से थोड़ी सी ज़्यादा ही चाय यूज़ की है, लेकिन यदि आपको स्ट्रॉन्ग चाय पसंद है तो एटलीस्ट आप 1/2 टीस्पून यहाँ पर चाय की पत्ती ऐड करिए। एंड देन आई एम एडिंग ऑलमोस्ट 1/2 टीस्पून ऑफ शुगर एंड यू कैन ऑल्सो एडजस्ट द शुगर एज पर योर टेस्ट। As we are making ginger tea, so I'm adding some ginger. So I had added almost 1/4 teaspoon of ginger. तो यहाँ पर मैंने जिंजर को ग्रेट कर लिया है। आप चाहें तो जिंजर और थोड़ा सा ज़्यादा डाल सकते हैं यदि आपको थोड़ा और स्ट्रॉन्ग जिंजर का फ्लेवर चाहिए है। तो यदि आपको फ्लेवर टी पसंद है तो आप जिंजर की जगह इलायची डाल सकते हैं या फिर तुलसी डाल सकते हैं, वो भी चाय बहुत ही टेस्टी बनती है। और तुलसी टी के स्पेसिफिकली हेल्थ बेनिफिट्स भी काफ़ी हैं। बस यहाँ पर मैंने इस वाटर को बॉईल किया है ऑलमोस्ट 40 to 50 सेकेंड्स के लिए लो टेम्परेचर पर। तो बस अब चाय की पत्ती काफ़ी अच्छे से पानी में इन्फ्यूज़ हो गई है। सो हियर आई हैव टेकन 1 कप ऑफ मिल्क दैट आई एम गोइंग टू ऐड इनटू दिस वाटर। तो मिल्क को ऐड करते ही आपको टेम्परेचर कर देना है हाई। जैसे ही चाय में उफान आने लगे और व्हेन योर टी स्टार्ट्स गेटिंग बॉयल ओवर, आपको टेम्परेचर करना है लो। मेक श्योर कि आपकी चाय बाहर ना आए, नहीं तो आपका मल्टी कुकर ख़राब हो सकता है। चाय यदि काफ़ी अच्छे से बॉईल हो तभी अच्छी लगती है। तो अच्छे फ्लेवर के लिए कम से कम आप इसे 1.5 मिनट्स के लिए ज़रूर लो टेम्परेचर पर बॉईल करिए। इफ़ यू वांट यू कैन इवन बॉईल इट अप टू 2.5 मिनट्स। तो लास्ट में मैंने जस्ट 10 सेकेंड्स के लिए टेम्परेचर को किया हाई। तो अब हम करते हैं मल्टी कुकर को स्विच ऑफ। तो बस हमारी गर्मा गर्म चाय बनकर बिल्कुल तैयार है। नाउ टाइम टू सर्व द टी। So enjoy this amazing ginger tea during this winter. यदि ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो, अच्छा लगा हो, तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करिए जिससे सारे वीडियो नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। साथ में आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम हैंडल पर _make_it_easy एंड ऑल्सो ऑन माई फेसबुक पेज, जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जहाँ पर मैं अलग अलग अपडेट्स डालती रहती हूँ। सो विल सी यू सून इन माई नेक्स्ट वीडियो। टेक केयर, टिल देन बाय बाय।